I welcome one and all for this bird festival of the state. गोवा स्टेट हर बार इंटरनेशनल इवेंट करने के लिए जाना जाता है. इससे पहले जस्ट नाउ वी हैव सेलिब्रेटेड द इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल. 52nd इंटरनेशनल फेस्टिवल गोवा में सेलिब्रेट किया. आफ्टर द पोस्ट कोविड सबसे बिग इवेंट इंटरनेशनली गोवा में सेलिब्रेट किया है. गोवा इज नोन फॉर द इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल. जस्ट नाउ 13 तारीख को हमने साइंस फेस्टिवल का क्लोजिंग हुआ, विच इज ऑल्सो वेल ऑर्गेनाइज्ड बाय द स्टेट ऑफ गोवा. हर वक्त गोवा इस तरह से नेशनल एंड इंटरनेशनल इवेंट गोवा में हर वक्त ऑर्गेनाइज करते आ रहे हैं. बाकी सभी लोग इंटरनेशनल या नेशनल इवेंट गोवा में ही ऑर्गेनाइज करने के लिए आते हैं. मैं फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का मैं बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ, क्योंकि हर वक्त वो इस तरह का बर्ड फेस्टिवल, 5th बर्ड फेस्टिवल ये ऑर्गेनाइज कर रहे हैं. मुझे लगता है कि कोविड के वास्ते बहुत बड़ा इवेंट हम लास्ट ईयर नहीं कर पाए थे, लेकिन इस ईयर भी हर वक्त डिफरेंट सेंचुरी ऑर्गेनाइज कर रहे हैं. इस तरह इस टाइम इवेंट दिस टाइम वी आर ऑर्गेनाइजिंग इन शराव, ओके, which is in Chodna, which is especially the bird sanctuary. It is known for the bird sanctuary. I think आप लोग different types of birds देखने के लिए यहाँ आए हैं और birds आप देखेंगे. 6 जो अपने वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है, बोंडला है, नेत्रावली है, बादई है, और इस तरह के जो डिफरेंट सेंचुरीज हैं वहाँ पे भी आप लोग डेफिनेटली आप लोग टूर करेंगे. मेरे जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के सभी लोग आपको इस बारे में कोऑर्डिनेट करेंगे.